दोस्तों, अगर इन जानवरों और फलों को आपस में मिला दिया जाए तो यह दिखने में कैसा लगेगा, तो आइए देखते हैं। आगे की वीडियो देखने से पहले अगर आप भी हमारी तरह तिरंगे झंडे और इंडियन आर्मी पर गर्व करते हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें। और अगर आपको लगता है कि और भी जानवरों को जोड़ना चाहिए या फिर कोई भी चीज को जोड़ना हो तो कमेंट करें और सब्सक्राइब करना न भूलें।